अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, मैं सादुर रहमान, वर्ल्ड फास्ट टाइपिस्ट। तो व्यूअर्स, बैक वीडियो मैंने आप लोगों को अपनी टाइपिंग का फर्स्ट लेसन बताया था। अब हम टाइपिंग से हट के बात करेंगे। मैं आपको टाइपिंग के प्रेशराइज बताऊंगा। व्यूअर्स, हम जब भी कहीं भी टेस्ट देने जाते हैं ना, तो वहाँ पे हमारे ऊपर बहुत प्रेशर होता है। किस चीज़ का? इधर इधर हमारे बहुत लोग बैठे हैं, हम अकेले नहीं टेस्ट देने जाते, और भी बहुत लोग आए होते हैं। वो उन्होंने भी टाइप करनी होती है, हमने भी टाइप करनी होती है। तो वो टाइप करते हैं ना, तो हमारी जो उनसे फिंगर्स हैं वो कांपने लग पड़ती हैं, क्योंकि वो आवाज़ें बहुत होती हैं। तो हम बुज़दिल बन जाते हैं, उस पर हम दिल छोड़ जाते हैं कि यार वो उसकी इतनी टाइप है, उसकी इतनी टाइप है, वो इतनी आवाज़ें आ रही हैं, हमसे टाइप नहीं होती। फिर बस हम जब भी टेस्ट देने जाए, हमें अपने माइंड को ना रिलैक्स करना चाहिए। अपने ये सोचना है माइंड में, यार मैं घर में बैठा हूँ और मैं टाइप कर रहा हूँ, घर में बैठा हूँ और टाइप कर रहा हूँ। आप जब ये अपने माइंड में सोच के करेंगे ना, फर्स्ट बात तो ये है कि आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह का नाम पढ़ के अपने टाइप करनी है, आपके काम में मज़ीद बरकत अता फरमाएगी। और दूसरी बात ये है कि आपने डरना नहीं है, अपने दिल से डर ख़त्म कर देना, बुज़दिल नहीं बनना है। और तीसरी बात, वो सी आवाज़ें आएंगी, आप वो कहेंगे ना कि मैं अकेला टेस्ट लूँ, दूसरे लोग टेस्ट ना दें, ऐसे नहीं। व्यूअर्स हो सकेगा क्योंकि वो भी टेस्ट देंगे, वो हमारे साथ जो से बैठा होता है वो भी डर रहा होता है, उसको भी डर होता है यार मैंने भी टेस्ट देना है। व्यूअर्स, मेरा मकसद आपको डिस्टर्ब करने का नहीं है। आप समझ रहे होंगे कि यार ये मुझे डिस्टर्ब कर रहे हैं। मेरा मकसद आपको बिल्कुल डिस्टर्ब करने का नहीं है। मैं आपको बस ये समझा रहा हूँ कि हम कहीं भी टेस्ट देने जाए, हमें बुज़दिल नहीं बनना चाहिए, हमें अपना मजबूत दिल बनना चाहिए। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह का नाम पढ़ के हमें काम शुरू करेंगे, अल्लाह ताला हमारे काम में बरकत अता फरमाएगा और हमारी अच्छी स्पीड निकलेगी। बिकॉज हम आम के तौर पर हम जब भी टाइपिंग स्पीड देने जाते हैं तो हमारी 30-32 निकलती है। हमारी घर में तैयारी होती है 40 की, घर में हम स्पीड निकालते हैं तब हमारी स्पीड निकलती है 40 की। जब हम वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे जाके हम जब टाइप करते हैं हमारे निकलते हैं 30 या 32। वो मैं आपको वजह बता देता हूँ। बस आप पहली बात तो डर जाते हैं, ठीक है, आपने डरना नहीं है। आप ऐसे अपने आप को समझे जैसे मैंने पहले अपनी टाइपिंग स्पीड घर बैठे निकाली थी ना, अब भी मैं घर बैठा हूँ और अब भी मैंने टाइपिंग स्पीड निकाली है। तो ये मेरे तायाबू हैं, तो उन्होंने वो भी टाइप का टेस्ट देने गए थे, माशाल्लाह अब उनकी जॉब है। तो वो जब टाइप का टेस्ट देने गए ना, तो उन्होंने भी अपने अंदर से डर ख़त्म कर दिया था। मेरे दादाबू ने उनको कहा था कि अपने अंदर से जो डर रखेगा ना वो कभी कामयाब नहीं होगा, जो डर नहीं रखेगा वो इंशाल्लाह कामयाब होगा। उन्होंने अपने अंदर से डर ख़त्म करने कर दिया था। तो माशाल्लाह उनकी 150 स्पीड थी, तो उन्होंने पहले उनको स्पीड निकाल के दी। फिर उन्होंने माना नहीं यार इतनी स्पीड निकल कैसे सकती है, फिर उन्होंने निकाल के दी। वो यही बात है ना कि वो डरे नहीं है, डरना नहीं है। व्यूअर्स, आपने मजबूत दिल से काम लेना। ओके व्यूअर्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुँच जाए। बहुत शुक्रिया आपका व्यूअर, थैंक यू।